दोस्तों, इतनी खूबसूरत मछली एक साथ फ़िशिंग पॉन्ड में मैंने आज देखी। आप देख के हैरान हो जाओगे। इतनी प्यारे प्यारे कलर इनके, जैसे इन्हें बिठा के किसी ने एक एक करके इनमें कलर डाले हों। पिंक, ऑरेंज, गोल्डन। इतनी प्यारी और इतनी खूबसूरत मछलियाँ लग रही हैं कि मन कर रहा है कि सारी की सारी अपने घर पे ले जाके फ़िशिंग पॉन्ड ले जाओ। आज मैं बाहर आया था, कुछ ये नज़ारा मुझे देखने के लिए मिल गया। मैं देख के बड़ा बहुत खूबसूरत नज़ारा लगा। मैंने सोचा आपको भी दिखाऊं। इतनी प्यारी प्यारी और इतनी सुंदर सुंदर मछलियाँ लग रही हैं देखने में। तो हर तरह के इस दुनिया में जीव मिलेंगे आपको, क्रीचर जिनके कलर्स से बहुत खूबसूरत होंगे। कोई अपनी हाइट से, किसी की कलर से, कोई ताकत से, हर तरीके से होंगे। तो उन्हीं में से एक ही मछली इतनी प्यारी और सुंदर सुंदर लग रही हैं, आपका मन करेगा अभी के अभी इस फिशिंग पॉन्ड को खरीदो और घर ले जाओ।